दोस्तों कभी कभी आपकी बाइक से भी ना पिछले पहिए से बहुत तेज़ आवाज़ आती होगी, अननोन साउंड, जो कि आपको लगता होगा पिछले पहिए से पता नहीं कहाँ से आ रही है। तो वो जो आवाज़ रहती है वो कैलीपर की रहती है। जब कैलीपर जो है वो डिस्क प्लेट पे जब टकराता है तब वो आवाज़ आती है। तो ऐसे में ये अच्छा ऐसा होता क्यों, मैं आपको बता देता हूँ। कभी कभी जब चैन एडजस्टमेंट ठीक से नहीं होता है तब हमारा कैलीपर डिस्क प्लेट से टकराने लगता है और ये दिक्कत आती है। तो ऐसे में आप अपने चैन एडजस्टमेंट को ठीक करा लीजिए, पहिए का अलाइनमेंट ठीक करा लीजिए, उसके बाद में ये प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाती है।